आपने कभी सोचा कि जब हम छींक मारते हैं तो हमारी आंखें क्यों बंद हो जाती है, और अगर आप आंख खोल के छींक मारोगे तो क्या होगा जानकर आप भी हक्के बक्के रह जाओगे। तो देखो, जब आप छींक मारते हो तो आपकी नाक के माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स लगभग 160 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से बाहर निकलते हैं, जो कि लगभग 20 से 25 फीट तक जा सकते हैं। तो फिर जब आप छींक मारते हो तो आपके चेस्ट और फेस के मसल्स, आंखें भी कॉन्ट्रैक्ट करते हैं एयर को बाहर निकालने के लिए, और फिर आंखों की जो मसल्स होती हैं वो नेचुरली आईलिड्स को बंद कर देती है। और अगर प्रोटेक्शन क्यों नहीं होता, ये तभी होता है नेचुरल रिफ्लेक्स की वजह से। और अगर आप आंखें खोल के छींक मारोगे तो सबसे पहले तो आपकी आंखें बाहर तो बिल्कुल भी नहीं निकलने वाली, ये बस एक मिथ है। और अगर फिर भी आपने ट्राई किया तो फिर आपको छींक ही नहीं आएगी। ये मैंने पर्सनली ट्राई किया है, लेकिन बाई चांस आप भी गई तो ये बिल्कुल ही सेफ है। और बाकी मैंने एक चीज ट्राई की थी जो कि मुझसे नहीं हुई, लेकिन आपसे हो सकती है। चैनल को सब्सक्राइब करना, क्लिक करना।